ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ ਬਾਈ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ। ਹਾਂਜੀ ਭਜਨ ਬਾਈ, ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਬਾਈ ਜੀ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਜੀ। ਰਾਤ ਬਾਈ ਕਲਾਸ ਦੇ ਫਾਰਮ ਹਾਊਸ 'ਤੇ ਪਹੁੰਚ ਗਏ ਤੇ ਕਲਾਸ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਜਾਣਦੇ ਹੀ ਹਾਂ, ਜਿੱਥੇ ਆਪਾਂ ਪਿਛਲੀ ਵਾਰ ਡੋਡਿਆਂ ਦੀ ਵੀਡੀਓ ਬਣਾਈ ਤੀ ਹੈ ਭਜਨ ਬਾਈ। ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ। ਕਿੱਥੇ ਬਣਾਈ ਤੀ ਪਹਿਲਾਂ? ਇੱਥੇ ਬਣਾਈ ਤੀ, ਇਹ ਏਰੀਏ 'ਚ ਸਾਹਮਣੇ ਸਾਡੇ ਖੇਤ ਆ ਜਿੱਥੇ ਬਣਾਈ ਤੀ। ਅਸੀਂ ਹੁਣ ਵੀ ਦੇਖਣ ਚੱਲੇ ਤੇ ਵੀ ਉੱਥੇ ਹੁਣ ਵੀ ਡੋਡੇ ਹੀ ਆ ਕਿਹਾ ਹੈ, ਪਰ ਉੱਥੇ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਨਹੀਂ ਸਰ ਤੁਲਸੀ ਦੀ ਖੇਤੀ ਲੱਗਦੀ, ਤੁਲਸੀ ਦੀ ਫਸਲ ਆ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਇੱਧਰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕਰਦੇ ਆ, ਤੁਲਸੀ ਉਹ ਕਰਤੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਉੱਧਰ ਵੀ। ਹੋਰ ਸੁਣਾ ਭਜਨ ਬਾਈ, ਕਿਵੇਂ ਰਿਹਾ ਫਿਰ ਸਫ਼ਰ? ਸਫ਼ਰ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਰਿਹਾ ਜੀ। ਇਹ ਲਾਸਟ ਸਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਟੂਰ ਆ ਬਾਈ, ਲਾਸਟ ਉਹਦਾ ਪਿੰਡ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਹੈ, ਸਮਝ ਲਓ ਲਾਸਟ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਹੀ ਹੈ ਇਹ, ਇਹਦੇ ਬਾਅਦ ਆਪਣੀ ਵਾਪਸੀ ਆ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ। ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਰਾਜਸਥਾਨ 'ਚ ਨੂੰ ਭਜਨ ਜਾਣਾ, ਇੱਧਰ ਨੂੰ ਬਾੜ ਬਹੁਤ ਘੱਟ ਪੈਂਦੀ ਆ। ਹਾਂਜੀ ਹਾਂ, ਰਾਜਸਥਾਨ ਨੂੰ ਚੱਲੇਗਾ। ਇੱਧਰ ਨੂੰ ਆਏ ਨਾ ਅਸੀਂ ਆਗਰਾ ਗਵਾਲੀਅਰ ਡਬਰੇ ਨੂੰ ਹੋ ਕੇ ਆਏ ਹਾਂ, ਇੱਧਰ ਨੂੰ ਤਾਂ ਬਾਈ ਕਿੰਨੇ ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਚੱਲਿਆ? ਇੱਧਰ ਆਪਣਾ 1,350 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਚੱਲਿਆ। 1,350 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਚੱਲਿਆ ਜਿਹੜਾ ਇੱਧਰ ਨੂੰ ਜਾਣਾ ਨਾ। ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਜਿੱਧਰ ਨੂੰ ਰਾਤ ਅਸੀਂ ਮੈਪ 'ਤੇ ਪਾ ਕੇ ਦੇਖਿਆ, ਇੱਧਰ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਸਿਰਫ 950 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਸਾਡਾ ਸ਼ਹਿਰ ਪੈਂਦਾ ਖਮਾਣੋ ਆ, ਜਿਹੜਾ ਖਮਾਣੋ ਪਾ ਕੇ ਦੇਖਿਆ ਤਾਂ ਉਰੇ ਤਾਂ ਸਿੱਧਾ ਬਹੁਤ ਨੇੜੇ ਪੈਂਦਾ, ਜਿਹੜੇ ਹਿਸਾਬ ਗਿਆ ਅਸੀਂ ਦੇਖਿਆ ਵੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨੇੜੇ, ਐਂ ਲੱਗਦਾ ਵੀ ਜਿਵੇਂ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਵਾਟ ਹੁੰਦੀ, ਇੱਕ ਦਿਨ ਦਾ ਸਫ਼ਰ ਟੁੱਟ ਗਿਆ, 300 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਦਾ ਫਰਕ ਪੈ ਗਿਆ। ਹਾਂ, ਦਿਹਾੜੀ ਡੇਢ ਦਿਹਾੜੀ ਦਾ ਟੁੱਟ ਗਿਆ ਮੰਨ ਲਓ। ਹਾਂ, ਕਿੰਨੇ ਭਜਨ ਬਾਈ ਸਾਡੇ 1,300 'ਚ ਕਿੰਨਾ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਤੇਲ ਪੀ ਗਿਆ ਆਪਣਾ? ਆਪਣਾ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਹਾਲ ਤੱਕ ਪੀ ਗਿਆ 3 ਟੈਂਕੀਆਂ, 30 ਟੈਂਕੀ ਭਰਾਈ ਹੋਈ ਹੈ। 2,800 ਦਾ ਤੇਲ ਪਵਾਤਾ, 2,800 ਰੁਪਏ ਦਾ ਤੇਲ ਜਿਹੜਾ ਇੱਕ ਸਾਈਡ ਦਾ ਖਾਧਾ ਇਹਨੇ, ਹੁਣ ਜਾਂਦੇ ਹੋਏ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਵੀ ਕਿੰਨੇ ਦਾ ਖਾਂਦਾ ਹੈ। ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ, ਇੱਧਰ ਨੂੰ ਘੱਟ ਖਾਊਂਗਾ ਜੀ। ਹਾਂ, ਬਾਕੀ ਇਹੀ ਕਲਾਸ ਬਾਈ ਦੀ ਆਪਾਂ ਫਾਰਮ 'ਤੇ ਪਹੁੰਚ ਗਏ ਰਾਤ, ਇਹੀ ਏਰੀਏ 'ਚ ਬਾਈ ਡੋਡਿਆਂ ਦੀ ਫਸਲ ਆ ਜਿਹੜੀ, ਇਹੀ ਏਰੀਏ 'ਚ ਹੁੰਦੀ ਆ, ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾਈ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਇਹੀ ਏਰੀਏ ਡੋਡਿਆਂ ਦੀ ਫਸਲ 'ਚ ਮਸ਼ਹੂਰ ਆ, ਕਿਉਂ ਜਿਹੜੇ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਆ ਡੋਡਿਆਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਲਾਇਸੈਂਸਾਂ ਇਹੀ ਏਰੀਏ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਹਿ ਗਏ ਉਹ। ਹਾਂਜੀ, ਹੋਰ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ, ਹੋਰ ਕਿਤੇ ਲਾਇਸੈਂਸ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ, ਕਿਤੇ MP UP ਕਿਤੇ ਲਾਇਸੈਂਸ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ, ਵਿਹਲੀਆਂ ਗੱਲਾਂ। ਰਾਜਸਥਾਨ 'ਚ ਹੈਗੀਆਂ ਲਾਇਸੈਂਸ, ਉੱਥੇ ਹੈਗੇ ਜ਼ਰੂਰ ਆ, ਪਰ ਆਹੀ ਏਰੀਆ ਰਾਜਸਥਾਨ ਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ, ਉਹਦੇ 18-20 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਪਰ ਰਾਜਸਥਾਨ ਲੱਗ ਜਾਂਦਾ, ਇਹਦੇ ਉਹੀ ਏਰੀਏ 'ਚ ਨਾਲ ਵਾਲੇ 'ਚ ਏਰੀਏ 'ਚ ਲਾਇਸੈਂਸਾਂ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੀਆਂ। ਬਾਕੀ ਬਗੈਰ ਲਾਇਸੈਂਸ ਤਾਂ ਇਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਕਰ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ, ਕਿਉਂ ਐਂ ਵੀਰੇ ਸਾਡੀ ਵੀਡੀਓ ਦੇਖ ਕੇ ਕੋਈ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਵੀ ਨਾ ਕਰਿਓ, ਕਿਉਂ ਇਹਦਾ ਕਲੇਮ ਆ ਜਿਹੜਾ ਬਹੁਤ ਲੰਬਾ ਆ ਉਹ, ਐਂ ਭਜਨ ਬਾਈ। ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ, ਕਿਤੇ ਸਾਡੀ ਵੀਡੀਓ ਦੇਖ ਕੇ ਬਾਈ ਤੁਸੀਂ ਕਰੋ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਵੀ ਲਾ ਲਈਏ, ਨਹੀਂ ਇਹ ਨਹੀਂ ਲੱਗਣੇ ਹੈਗੇ, ਬਹੁਤ ਲੰਬੀ ਕਾਰਵਾਈ ਹੈ ਇਹਦੀ, ਬੰਦਾ ਸਾਰੀ ਉਮਰ ਇਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਵੀ ਕੇਸ ਕਚਹਿਰੀਆਂ 'ਚ ਲੰਘ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਸਾਰੀ ਉਮਰ ਬੰਦੇ ਦੀ। ਹਾਂਜੀ, ਨਾਲੇ ਪਤਾ ਬਹੁਤ ਦੂਰ 'ਤੇ ਲੱਗ ਜਾਂਦਾ ਲੱਗੇ। ਹਾਂ ਹਾਂ, ਚਲੋ ਹੁਣ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਆਹ ਏਰੀਆ ਬਾਈ, ਉਹ ਜਿੱਧਰ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਡੋਡਿਆਂ ਦੀ ਵੀਡੀਓ ਬਣਾ ਕੇ ਲੈ ਗਏ, ਅਤੇ ਇਹ ਏਰੀਆ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਨਾ ਮੰਨ ਲਓ ਬਰਸੀਨ ਨਾ ਪਿਆਜ਼ ਲਸਣ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਫੋਲੋ ਕਰਦਾ। ਬਾਕੀ ਉਹ ਸਾਹਮਣੇ ਕਲਾਸ ਦਾ ਫਾਰਮ ਹਾਊਸ ਆ ਜਿਹੜਾ, ਉਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਦਾ ਹੀ ਆ, ਕੰਬਾਈਨ ਖੜ੍ਹੀ ਹੈ ਜਿੱਥੇ, ਇੱਧਰ ਨੂੰ ਏਰੀਆ ਹੈ ਡੋਡੇ ਡੂਡਿਆਂ ਦਾ, ਹੋਰ ਤਾਂ ਕਿਤੇ ਹੈ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਬਾਕੀ ਜਿਹੜੀ ਏਰੀਏ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਗਿਆ ਭਜਨ, ਤੁਲਸੀ ਦੀ ਖੇਤੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਬਹੁਤ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਏਰੀਏ 'ਚ। ਆਹ ਦੇਖੋ ਤੁਲਸੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਲੱਗੀ ਹੋਈ, ਹਜੇ ਲਾਈ ਹੋ ਆ ਇਹ, ਜਾਣੀ ਇਹਦਾ ਕਹਿਣ ਦਾ ਭਾਵ ਤੁਸੀਂ UP 'ਚ ਸਾਡੇ ਪਿਛਲੀ ਵੀਡੀਓ ਦੇਖਿਓ ਜ਼ਰੂਰ, ਜਿਹਨੇ ਨਹੀਂ ਦੇਖੀ। ਉੱਥੇ ਬਾਈ ਤੁਲਸੀ ਦਾ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮੰਨ ਲਓ, ਜਿਹੜੇ ਗਲ 'ਚ ਆਪਾਂ ਮੋਤੀਆਂ ਬਣ ਕੇ ਜੇ ਪਾਉਂਦੇ ਹਾਂ, ਉਹ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਹਿਸਾਬ ਲਾ ਲਓ ਇਹਦੀ ਲੱਕੜੀ ਦੇ ਬਣਦੇ ਆ, ਵੀ ਇੰਨੀ ਤੁਲਸੀ ਦੀ ਇੱਧਰ ਉਹ ਆ। ਇੱਥੇ ਭਜਨ ਬਾਈ ਕਿੱਥੇ ਤਾਂ ਖੇਤ, ਉਹ ਸਾਹਮਣੇ ਆ ਜੀ ਲਿਫਾਫੇ 'ਚ ਲੱਗੇ ਹੋਏ ਆ ਨਾ, ਹੈਂ ਚਲੋ ਘੁੰਮਿਆ ਜਿਹੜਾ ਲਿਫਾਫੇ 'ਚ ਟੰਗੇ ਨਾ ਬਾਈ ਸਾਹਮਣੇ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ, ਉਹ ਡੋਡਿਆਂ ਦੇ ਖੇਤਾਂ ਨੂੰ ਲਿਫਾਫੇ 'ਚ ਟੰਗੇ ਹੋਏ ਆ, ਉਹ ਦੇਖੋ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਡੋਡੇ ਲਾਏ ਹੋਏ ਆ। ਬਾਕੀ ਆਹ ਲਸਣ ਲਾਇਆ ਹੋਇਆ, ਲਸਣ ਦੀ ਖੇਤੀ ਭਜਨ ਬਾਈ ਬਹੁਤ ਆ ਇੱਧਰ, ਲਸਣ ਪਿਆਜ਼ ਤਾਂ ਇੰਨਾ ਬਾਈ ਇੱਧਰ ਵੀ ਜਿਵੇਂ ਆਪਣੇ ਨਾ ਕਣਕ ਬੀਜਦੇ ਹਾਂ, ਇੱਕ ਨਾ ਇੱਧਰ ਲਸਣ ਪਿਆਜ਼ ਪਹਿਲਾਂ ਬੀਜਦੇ ਹਾਂ, ਫਿਰ ਬਾਅਦ 'ਚ ਜਿਹੜੀ ਕਣਕ ਦੀ ਖੇਤੀ ਆ ਉਹ ਬਾਅਦ 'ਚ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ। ਇੱਧਰ ਹੋਰ ਵੀ ਬਹੁਤ ਫਸਲ ਹੈ, ਜਿਵੇਂ ਕਣਕ ਦੇ ਨਾਲ ਆਪਣੇ ਹੋ ਗਈ ਅਲਸੀ ਹੋ ਗਈ, ਕਲੌਂਜੀ ਹੋ ਗਈ, ਇਹੋ ਜਿਹੀਆਂ ਆਈਟਮਾਂ ਬਹੁਤ ਲਾਉਂਦੇ ਆ ਇਹ, ਵੀ ਕਹਿਣ ਦਾ ਭਾਵ ਇੰਨੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਖੇਤੀ ਹੈ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ, ਹੈ ਨਾ ਭਜਨ ਬਾਈ। ਕਲੌਂਜੀ ਜਿਹੜੀ ਆਪਾਂ ਜਾਰ 'ਚ ਪਾਉਂਦੇ ਨੇ ਨਾ, ਕਾਲੇ ਕਾਲੇ ਜਿਹੇ ਦਾਣੇ ਜਾਂ ਅੰਬ ਦੇ ਜਾਰ 'ਚ ਪਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਉਹ ਚੀਜ਼ ਉਹਦੀ ਖੇਤੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੈ ਇੱਧਰ। ਕਲੌਂਜੀ ਮੇਥਾ ਮੂਥਾ ਸਭ ਕੰਬਾਈਨ ਗਾਲੇ ਵੱਢਦੇ ਆ। ਆਹ ਦੇਖੋ ਤੁਲਸੀ ਨੂੰ ਲਾਈ ਹੋਈ ਆ, ਇਹ ਬਾਈ ਨਾ ਤੁਸੀਂ ਵੱਟਾਂ ਦਾ ਕਾਰਨ ਆ ਜਿਹੜਾ ਨੇੜੇ ਪਾਉਣ ਦਾ, ਦੇਖੋ ਕਿੰਨੀ ਦੂਰ 'ਤੇ 8 ਇੰਚ 'ਤੇ ਵੱਟ ਆ ਉਰੇ, 7 ਇੰਚ 'ਤੇ ਵੱਟ ਆ, ਆਹ ਤੁਲਸੀ ਦੀ ਖੇਤੀ ਆ, 7 ਇੰਚ
ਵੱਟ ਦਾ ਵੀ ਕੋਈ ਕਾਰਨ ਆ ਇਹ ਆਪਾਂ ਕਲਾਸ ਬਾਈ ਤੋਂ ਪੁੱਛਾਂਗੇ ਵੀ ਕੀ ਕਾਰਨ ਆ ਕਾਹਤੇ 7 ਇੰਚ 'ਤੇ ਵੱਟ ਪਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕਾਹਤੇ ਨਹੀਂ ਪਾਉਂਦੇ। ਚਲੋ ਹੁਣ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾਉਂਦੇ ਉੱਧਰ ਡੋਡਿਆਂ ਦੇ ਖੇਤ ਆ ਜਿਹੜੇ ਲੱਗੇ ਹੋਏ ਡੋਡੇ ਹੀ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਬਾਕੀ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਅਜੇ ਹੁਣੇ ਹਜੇ ਬਿਜਾਈ ਹੋਈ ਹੋਆ ਥੋੜ੍ਹੇ ਦਿਨ ਹੋਏ ਆ। ਆ ਹੈ ਬਾਈ ਡੋਡਿਆਂ ਦੀ ਖੇਤੀ ਦੇਖ ਲਓ ਡੋਡਿਆਂ ਦੀ ਫਸਲ ਅਜੇ ਬਿਜਾਈ ਹੋਈ ਆ ਅਜੇ ਕਹਿਣ ਦਾ ਭਾਵ ਅਜੇ 9 ਪਹਿਲੇ ਸਟੇਟ 'ਤੇ ਹੀ ਆ ਬਾਕੀ ਆਪਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਗਲੇ ਬਲੌਗ 'ਚ ਦਿਖਾਵਾਂਗੇ ਇਹਦੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਦੇਵਾਂਗੇ ਪੂਰੀ ਪ੍ਰੋਪਰ ਵੀ ਕਿਆ ਕਿਆ ਇਹ 'ਚ ਕਰਨਾ ਪੈਂਦਾ ਡੋਡੇ ਲਾ ਕੇ ਕਿਵੇਂ ਇਹਦੀ ਖਜਾਈ ਕਰਨੀ ਪੈਂਦੀ ਆ ਬਾਕੀ ਆ ਦੇ ਲਓ ਫੁਆਰੇ ਆਂਗਾ ਪਾਣੀ ਲੱਗਦਾ ਲਸਣ ਨੂੰ ਆ ਜਿਹੜਾ ਫੁਆਰਾ ਘੁੰਮ ਘੁੰਮ ਕੇ ਪਾਣੀ ਲਾਉਂਦਾ ਇਹ ਵੀ ਬੜੀ ਵਧੀਆ ਪਾਣੀ ਬਚਾਊ ਆ ਭਾਜਨ ਹੈ ਪਰ ਪਾਣੀ ਹੈ ਹੀ ਨਹੀਂ ਬਚਾਉਣਾ ਕਿਆ ਉਰੇ ਕਣਕ ਲਾਈ ਹੋਈ ਆ ਦਾਹੀ ਬਾਈ ਕਣਕ ਆਪਣੇ ਨਾਲੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਇੱਧਰ ਆ ਜਾਂਦੀ ਆ ਤਾਂ ਆ ਜਾਂਦੀ ਇੱਥੇ ਜਿਹੜਾ ਪਾਣੀ ਆ ਪਾਣੀ ਹਿਸਾਬ ਦਾ ਹੀ ਆ ਬਹੁਤੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪਾਣੀ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਬਾਕੀ ਸੋਇਆਬੀਨ ਦੇ ਬੂਟੇ ਵੀ ਦੇਖੋ ਵਿੱਚ ਜੰਮੀ ਜਾਂਦੇ ਦੁਬਾਰ ਤੇ ਫੇਰ ਪਾਣੀ ਲੱਗੇ ਤੇ ਨਾ ਜਿਹੜਾ ਦਾਣਾ ਗਿਰਿਆ ਹੋਇਆ ਸੋਇਆਬੀਨ ਦਾ ਉਹ ਦੁਬਾਰੇ ਫੁੱਟ ਜਾਂਦਾ ਫੇਰ ਬਾਕੀ ਲਸਣ ਆ। ਚਲੋ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਲਾਸ ਹੈਗਾ ਮਨਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਚੱਲਦੇ ਹਾਂ ਕਲਾਸ ਦੇ ਫਾਰਮ 'ਤੇ ਰਾਤ ਦੇ ਤਾਂ ਉੱਥੀ 'ਤੇ ਲਓ ਜੀ ਬਾਈ ਜੀ ਕਲਾਸ ਦੇ ਡੇਰੇ ਪਹੁੰਚੇ ਹੋਏ ਜੀ ਕਲਾਸ ਦੀ ਗੱਡੀ ਖੜ੍ਹੀ ਹੈ ਅਤੇ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਬਾਈਕ ਬਣਾਇਆ ਹੋਇਆ ਜੀ ਇੱਧਰ ਮਸ਼ੀਨ ਖੜ੍ਹੀ ਹੈ ਤਰਪਾਲ ਪਾਈ ਹੋਈ ਢਕੀ ਹੋਈ ਤਰਪਾਲ ਮਸ਼ੀਨ ਬੰਦ ਕਰੀ ਜੀ ਟਰੈਕਟਰ ਜੀ ਬਣਾਉਂਦੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਧਰ ਕਲਾਸ ਬਾਈ ਨੂੰ ਜੀ ਹੋਰ ਜੀ ਕਲਾਸ ਬਾਈ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਰਾਮ ਰਾਮ ਸਾਰੇ ਬਾਈ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ ਹੋਰ ਕਲਾਸ ਬਾਈ ਬਸ ਠੀਕ ਹੈ ਬੜੀ ਆਇਆ ਓਕੇ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਕਲਾਸ ਨੂੰ ਆਇਆ ਪੁੱਛੀ ਗੱਡੀ ਕਿਕਣ ਚੱਲੀ ਆ ਗੱਡੀ ਇੱਕ ਨੰਬਰ ਚੱਲੀ ਹੈ ਬਿਲਕੁਲ ਓਕੇ ਕੋਈ ਦਾਣਾ ਦੁਣਾ ਦਾ ਨਹੀਂ ਬੰਨਿਆ ਬਿਲਕੁਲ ਬੰਨਿਆ ਨਹੀਂ ਹੈ ਜਮਾਂ ਓਕੇ ਚੱਲੀ ਹੈ ਇੱਕ ਨੰਬਰ ਅੱਛਾ ਇਹ ਤਾਂ ਲਸਣ ਪਿਆਜ਼ਾਂ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਨਾ ਕਹਿਣੀ ਕੋਈ ਜਣਾ ਹਾਂਜੀ ਹਾਂ ਲਸਣ ਪਿਆਜ਼ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਕਰ ਲਿਆ ਪਿਆਜ਼ ਲਾਤੇ ਪਿਆਜ਼ ਵੱਟ ਲਏ ਲਸਣ ਲਾਤਾ ਪੰਜਾਬੀਓ ਕੀ ਜੀਰੀ ਵੀ ਨਿਕਲ ਜਾਏਗੀ ਜੀਰੀ ਕਣਕ ਮੈਂ ਹਮਾਰੀ ਪਿਆਜ਼ ਲਸਣ ਵੀ ਨਿਕਲ ਜਾਏਗੀ ਹੋਰ ਕਿਆ ਹਾਂ ਇਹ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਸਹੀ ਹੈ ਨਾ तुम्हारे खेती तो ज्यादा होती है हमारे जैसे धान पे हमारे धान गेहूं होता है तुम्हारे लेबर का काम कम है हमारे लेबर का काम ज्यादा है तुम्हारे लेबर का काम ज्यादा है तुम्हारी फसल है ये तुम्हारी फसल तो ज्यादा है तुम्हारे मशीनरी ज्यादा है अपने हरेक चीज की मशीनरी है धान लाने वाली मशीन बटने वाली मशीन रे पाने वाली मशीन भी आ गई और दस हां स्प्रे करने वाली मशीन भी आ गई और कलाश भाई बस बढ़िया है एकदम ओके क्या कर रहे हैं बस गेहूं में अभी दवाई हवाई डाल रहे हैं कहीं खाद दवाई तो बीज बोया गेहूं का कौन सा गेहूं का कौन गेहूं का अपनों ने पूसा तेजस लगाया है और पूसा तेजस जो तुवर वाला होता है नहीं उसकी थोड़ी वो दलिया वाला गेहूं कड़क रहता है अच्छा मुर्गी मरे में जाती है वो पेड में 1544 भी लगाया है 322 लगाया है बटरी मटर मटर बटरी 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 गेहूं नहीं लगाते इधर नहीं लगाते इधर नहीं लगाते उसका औसत कम आती है ना इसलिए ठीक है और चने भी हैं प्याज भी है लहसुन है सरसों है धनिया है धनिया भी लगाते हैं हाँ पहले तो लगाता नहीं था थोड़ा मड़ा मोटा लगा लेते हैं कब किसी का क्या पता कब भाव ज्यादा आ जाए किसी का अच्छा हाँ अब जो तुम देख के आए वो दो फसल नहीं किसी ने वो भी बीजी है ये वाली ये मेडिसिन क्रॉप है सीएचई बोलते हैं इसको क्या रेट लग दिया है ये अभी इसका बीज तो शायद 45,000 रुपये कुंटल मिला था 450 रुपये किलो इसका बीज है तुमने भी लगाई है नहीं मैंने नहीं लगाई लाई इसका उत्पादन कम है ना अच्छा फिर नहीं है जब इस बार लग जाएगी उसके बाद देखेंगे अच्छा पहली बार लगी है पहली बार लगी है ठीक है ठीक है और सब्जी सब्जी क्या है सब्जी में खत्म हो गया आप तो अब लगाएंगे खीरा वगैरह जो अपन कणक कणक काटने के बाद में खीरा करेला जो भी है कलाश भाई तेरे ये टायर है ना टायर ये जॉन डियर में लगते हैं जो टायर ये भजन दिखाई बड़ा है जाई बड़ा है कौन बताना उसका कौन सा नंबर है एक अपना सब्सक्राइबर पूछ रहा था मेरे तेरा नंबर मांग रहा था
हाँ जी हाँ जी, जॉन डियर के टायर है जी। ये 9536 के हैं। ये है जी 9536 है जी, जॉन डियर है। आलू में जो मिट्टी चढ़ाने के लिए पंजाब में काम आते हैं, हमारे इधर सोयाबीन में खरपतवार निकालने के लिए काम आते हैं। अच्छा जी, हाँ ये निकाले क्यों, निकाल दिए ये? अब बड़े बड़े पाने पड़ते हैं ना, ये तो पूरे 12 महीने में मात्र 10-12 घंटे ही चलते हैं। अच्छा, हाँ ये हमारे उधर आलू में मिट्टी चढ़ाने के काम आते हैं। ये बेचने के लिए रख दिया? ना ना, ये तो अपन लेके आए हैं। लेके आए यहाँ से? ये कितने के मिले भाई? ये 48,500 के जोड़ा। अरे मेरे में ऐसे ही सारा कुछ कंप्लीट है। 48,500 दे। ये तो अपन 2 साल हो गए इसको लेने। अच्छा जी, और क्लास भाई? बस बढ़िया है। हाँ जी नरेंद्र भाई जी, हाँ जी क्या हो रहा है जी? होना क्या, बेले हैं भाई, बैठे हैं। हाँ जी, देखते हैं तुम दिखाऊंगे हम डोडिया की फसल है जी हैगी एरिए मतलब बहुते बड़े नहीं होए, एडे एडे के पेड़े हैं जो पौधे एडे एडे हो डोडे के। हाँ 5 इंच दे हो। क्लास वाइज दा भाई जो फार्म ना इतने आके इन्नी रूह लगते नहीं, एकड़ा असं मंजे से कितने नहीं बैठे, 1300 किलोमीटर कितने नहीं बैठे। और देखो रोटी पानी किरम पर मिलता है, रहने को इन्ना दिल करता भी पंजाबियों वाले सिस्टम आ जरा सारे ही। वो देखो रूटावीटर आ एमपी कि रूटावीटर नहीं है, और रूटावीटर इन्हें लिया हो 7 फुटा रूटावीटर आ। वो बार ट्रैक्टर देख लो एमपी के 4x4 ट्रैक्टर देखने बहुत घट्ट मिलता, देख लो 4x4 54.05 ट्रैक्टर 4x4 खड़ा। बहुत जानी शौकी है ये चीज़ों का, इनू बहुत ज्यादा शौक रहता भी मैं पंजाबी वाला। हूँ मेरे तूड़ी वाली ट्रैलियां मगर पिया पिया, तूड़ी के बाद फिर कहना आलू का बीज दवा के दे, ठीक है जी वधिया बीज। बाकी साडा वीडियो ना भीर देखता होवे कोई वधिया तो वधिया बीज है जो टॉप का बीज आ जोड़ा, यदा बीज इधर आके दसे भी हाँ पंजाब से बीज लिया था। क्यों आप आते रहने फार्म से वीडियो वीडियो आप पाते रहने बीज की आप सिफत करा वधिया वधिया आलू का बीज हो सरे वाला ही। बाकी तूड़ी वाली ट्रालियाँ किसी वीर को खड़िया हुई ना, 2 ट्रालियाँ 3 हो दो हो चाहे 5 हो 4 हो 3, 2 ट्रालियाँ अपने पंजाब भी चाहिए शाहकोट लेके जानी मैं। बाकी होर भी ये खेतीबाड़ी वाली जी सारे इन्हें एम पी चो लगे आ, डंगर भी देखो इन्ने सामभ के रखता डंगर ये एम पी के नहीं। वाद तो वह गैं या मैज 1 किलो 2 किलो दुध दिंदी है, वो तो कोई दुध नहीं दिंदी है ये को इन्ने टॉप टॉप के डंगर भी 5-5 लीटर भी दुध दें। बाकी हरेक चीज़ में यह पंजाब की जी अपने खेतीबाड़ी कल्चर आनू फॉलो करता है। हूँ सुपर सीटर कहना कहना सुपर सीटर कि लीए मैं क्या भी जगत वह जसवंत का सुपर सीटर वधिया चलिया अपने पंजाब जगजीत आए कहना मैंने 7 फुट सुपर सीटर 2,38,000 का दिने उन्होंने डिस्ट्रीब्यूटर बैठा और बाकी दस्यो सुपर सीटर भी कितना वधिया तुम्हें भी। बाकी भजन भाई हूँ तुम्हें घुमाऊगा वाले घुमा दे माड़ा जहा दे बापू वाले मुलाकात करा दे। लो जी भाई जी इधर खड़ा जॉन डियर जी, पर हले मैनू तो लगता खड़ा ही है जी। इधर पिछे हले गेहूं चला रही है जी, बंदा बंदा तो हले कुछ चला उपर पी है जी, ये हले गेहूं चला रही है जी इन। इधर जी गन्ना क्लास भाई ने गन्ना बीजा है जी, इधर डंगर खड़े है जी, मैस कट्टी गया बच्चे बच्चे बहुत वधिया शेड पाया है को मारती तो नहीं है देखी हुई टक्कर ना मरेंगे तो। बस बस खड़ जा और ना भगा के मारेंगे तो कैमरा कितने जावे मेरा। और बाबा जी राम राम जी, राम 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 जी, राम राम जय राम जी। और बढ़िया क्या कर रहे हो? बेटा हो गया करा। हाँ काम धंधा हो गया? हाँ भैया तब ले लो फोटो ने तब लग गया था कि भाई लड़की ले रहा और कहीं। और बाबा कैसे हो? बढ़िया आनंद। हाँ वीडियो तो बने रही है। हाँ हाँ और बढ़िया है? बढ़िया ठीक ठाक और कहीं। काम धंधा करिया के नहीं इन्वेडिया? काम धंधा डोर मंजा सारो लग गया। अच्छा आराम करते और कहीं।
ਡੋਰ ਡੂਰ ਮੈਸਾਂ ਦਾ ਕੰਮ ਨਿਬੇੜਿਆ ਜੀ, ਬੈਠੇ ਹੁਣ ਧੁੱਪ ਸੇਕ ਰਹੇ ਜੀ, ਸਾਰਾ ਕੰਮ ਲੈ ਕੇ ਮੰਦਾ ਮੰਦ ਕੇ ਸਾਹਿਬ ਡਲ ਜਾਇਆ ਕਈ ਅਭੀ ਫੋਟੋ ਆ ਮੈਂ ਦੇ ਦੇਗਾ ਜੀ भाई जी साहब नमस्कार जी। थले उपर नू ए मोटर का क्या कर रहे जी, पुली ला रहे? पुली जमा रहे इसको, पुली होल बड़ा करके लाया, छोटी पुली थी हाँ। वो पुली सेट कर रहे इसकी, अब लगा दी का खोलना है अभी नहीं, ये बोल्ट बदलना पड़ा है, बड़ा थोड़ा मोटा है। अच्छा बोल्ट हाँ, पुली तो यही लगेगी, ये पुली यही लगेगी। अभी वेल्डिंग बड़ा आ गया ही नहीं, बिल्डिंग वाला को लाना पड़ेगा अभी, पुलिस सेट करके लाएंगे उसको। अभी लाइट बंद है, लाइट आ जाए ना हाँ। लाइट आ जाए उसके बाद लाना पड़ेगा उसको। लाइट आ तो गई थी बीच में, वो लाइट चल रही है बीच में? ना ना, वो ये गांव वाली है, वो अपने वो कुआ वाली आएगी जब, सिंगल फेज चल रहा है अभी, थ्री फेज नहीं आया है। लो जी भाई जी मोटर कर रहे है जी, फिट पुली ला रहे है जी, ये नट बदल के दूसरा ला रहे है जी, ये लाना जी इधर तेल वाले स्पॉइलर नू जी, ये लिया है थोड़ा जहा जुगाड़ आई है तेल वाला सरों कढ़ने वाला जी, यू मोटर फिट करनी भाई जी, जुगाड़ बना बिल्डिंग वाला आ रहा जी, दिखाने थोनू ला के जी। इधर सोयाबीन पैक करी हुई, थैले बोरियां बंद करिए भर के, साफ सुथरा बीज रखे हुई है, हाँ मशीन खड़ी है जी साफ कर दी जी सोयाबीन, बिल्कुल बिजली के बिना भाई जी, ये मिट्टी लाई दी, फूस लाई दा, हाँ हाँ मूली बहुत अच्छी है, मिट्टी है अच्छी है ना बाबा, कहाँ से ले आया खड़ के, ये खेत पे थे लाया, ये सामने क्लास के, अरे तुम्हारे खेत में नहीं है, खेत में छोटी है, छोटी बड़ी कर दे उसको खींच के, अरे उसको खींच दे थोड़ी, बड़े लंबा हो जाए, बाद में लगाया वो छोटी रहेगा, अरे कहाँ लगाएगा बाद में, इसको थोड़ा खींच दो इसको, अंगीजन लगा हुआ क्या, हाँ अंगीजन दे के ये नहीं है भैया, सोआ भी ना भैया, मशीन के बच्चे मिट्टी ले दी, कचरा सारा लगता, धूड़ लगता, बीज बीज जमी बिल्कुल साफ कर दें, बिना बिजली तो ही है, यहाँ सिस्टम यह जहाँ बनाया हुआ भाई जी, आ देखो जुगाड़ लगे हुए इनू, ये चीज़ों के अलग अलग चीज़ है, ये मिट्टी दाना आ जाता जी, ये कचरा आ जाता, थले मोटी डली आ जाती जी सोयाबीन की, इधर अंदर खड़ा एक ट्रैक्टर इतने भाई, पहला प्याज स्टाक करता हों क्लास भाई, इस बार इन्हें घर करे जी, एक कुत्ता बहुत हों थोड़ा यार हाँ, भुख तो लगती है हूँ, आ खड़ी है इधर बाइक अपनी बहुत वधिया चली है जी, 1300-1350 किलोमीटर कढ़िया जी, नाम लिखा है गुरजोत, छोटे जे बच्चे का जी, मुंडे का ही अपने का ही है, आ बंदा भाई कौन आ गया, भजन भाई क्या हाल है जी, ठीक है, तू तो जमे दुए ही बन गया, इधर आ जा रे, आ जा वहां, देखिए बन के पग जी दिखना बंद है, गोल मटोल जी हैं, ये किने बन्नी है, ਇਹ ਮਾਮੇ ਤੇ ਬਣਾਈ ਆ ਜੀ, ਕਹਿੰਦੇ ਰਾਸਤਾ ਨਹੀਂ ਬੰਨਦੇ ਹੁੰਦੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਗੋਲ ਜੀ ਘੁੰਮਵੀਂ, ਇਹ ਪੱਗਾਂ ਵੀ ਦੋ ਤਿੰਨ ਬੰਨ, ਮਾਮੇ ਨੂੰ ਆ ਕੇ ਮਾਰ ਮੜੀ ਜੀ, ਫਿਰ ਉਹਨੂੰ ਉੱਤੇ ਦੁਆਰੇ ਬਣਾ ਕੇ ਦਿਖਾਈਏ, ਆ ਮਾਮਾ ਸਰਾਈ ਸਰਾਈ, ਤੂੰ ਤਾਂ ਜਮੇ ਹੀ ਰਾਜਸਥਾਨੀ ਹੋ ਲੱਗਦਾ ਯਾਰ, ਹੋਰ ਤਾਂ ਹੁਣ ਦਾੜੀ ਦਿਓ ਸਰਾਈ ਵੀ ਕਟਾ ਦਿੰਦੇ ਤਾਂ ਕਿ, ਹਾਂ ਲੈ ਵਾਜਿਆ ਹੋ ਗਿਆ ਤੂੰ, ਸਰਦਾਰੀ ਖੋਣੀ ਆ ਤਾਂ ਸੈੱਟ ਜੀ ਕਰਾਉਣੀ ਆ, ਕਰਾਉਣੀ ਨਹੀਂ, ਚੱਲ ਹੈ ਤਾਂ ਇਹ ਆਪਾਂ ਰਾਜਸਥਾਨੀ ਜਿਹੜੀ MP ਵਾਲੇ ਇੱਧਰ ਵਾਲੇ ਪੱਗ ਵੀ ਬੰਨਦੇ ਆ, ਇਹ ਏਰੀਆ ਹੀ ਬੰਨਦਾ ਪੱਗਾਂ, ਹੋਰ ਕਿਤੇ ਨਹੀਂ ਪੱਗ ਮਿਲਦੀ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਨਾ, राजस्थानी खेती बहुत कलास को खेती बहुत लसन प्याज पूज बाकी डोडिया चीरे चीरे लाई जाने खाने पीने की मौज हो रही भाई क्या लाई जाने डोडिया चीरे लाई जाने अपने इतनी 12 महीने 30 दिन इतनी रहूंगे हाँ मामा मामा आ गया मामा आ जा इधर आ जा और इधर आ जाए को आ जा मामे ने और मामा राम राम क्या हाल है तेरा ये बंदा भाई तुम पछाने लिया होना
बहुत बढ़िया हालत हो। कौन है बंदा तुसी पहचान लिया होना कौन है दस्यो कमेंटा जरूर तुसी थम मेल देख लिया होना। और मामा हाँ अभी फ्री है? फ्री अभी डोडे को चीरा नहीं दे रहा? आबार थोड़ी आबार तो डेढ़ दो महीना लगेगा। डेढ़ दो महीने बाद चीरा देने लगेगा? ठीक हाँ। ये हमारा आदमी तुमने राजस्थानी बना दिया? ये राजस्थानी बोल रहा है, राजस्थानी बना दिया ठीक है कि नहीं? ये बोलता है मेरे को तेरे को यहीं छोड़ दूंगा मैं। हाँ तो अपन दोनों जने चीरा लगा दे करेंगे। तो मैं क्राश भाई पर रह जाना खेत बथेरे परिवार बढ़िया। अब डोडे की जानकारी देगा की नहीं देगा? देखो करांगा दूंगा यार, डोडे की जानकारी तो दूंगा यार। दूंगा ना, इतनी दूर से आए हैं जानकारी दे दे। फिर मतलब यार ये तो मामा के साथ तो हमारा घर वाला रिश्ता हो गया, परिवार वाला रिश्ता हो गया मामा। ठीक है मुँह सब कर दूंगा है? सब ना आओ सब कहीं करांगा, कहीं कहीं पूरी जानकारी देनी है अपने, पूरी जानकारी। अगर नहीं दी थी हाँ हाँ भी पेड़ा कैसे बोते हैं। अच्छा बोवा को उनके पास आना तू यार के उनके पास आता तो चल, कोई नहीं हो अब लेट हो गए हम लोग। हाँ लेट हो गया तो वहाँ चलेंगे अपन, वहाँ तो सब वहीं से होगा अपना, अपने रिश्तेदारी में। ठीक है वहाँ अगले साल की वीडियो वहीं बनाएंगे। हाँ वहीं बनाएंगे। ठीक है ठीक है भाजा ना। हाँ जी तेन कैसे महसूस होता हूँ भाई जी पग बन्ने थे? भाई कोई नहीं बहुत वधिया लगता, महसूस कहता हूं जी लगता बस बस ठीक है जो काम भी लौटे आ। काम भी थोड़ा पता ही है होना। आ बाबा भी आ गए। ए बाबा तुमने पग और तरह बांधी हुई है, तुम्हारा थोड़ा फर्क है इस पग से। एमपी की पग ये है, एमपी की ए आएगी राजस्थान की पग। मैं राजस्थान से आया ये गुजरात को हूँ। इधर एम पी आला बैठा बापू, इधर बैठा गुजराती, ओ बैठा राजस्थानी। तीन देश स्टेट कट्ठी होगी है बाबा, इधर आ जाओ। और बाबा कितनी उम्र है तुम्हारी? सत्तर साल। ठीक है ठीक है। क्लास का पिता जी है ना? ये मामा तेरी कितनी उम्र होगी? चौहत्तर साल। चमोत्तर साल चमोत्तर कहने ना थोड़ा जी। बाबा तेरे से तो बड़ा है जी। बाकी मामा को तो कोई तकलीफ नहीं है, तेरे को गोड़े में प्रॉब्लम आ गई है ना? यो है आपने तो कहीं कोड़े। हाँ थोड़ा जितना लंबा शरीर होता है ना उसको भी यही कमी आती है बाद में आके है ना। मेरे लग गई थी ईंट की, लग गई थी। अच्छा इसके बाद पांच बार ऑपरेशन हो गया। अच्छा ऑपरेशन हो गया पांच बार हो गए, चीरा लगा लगा तीन बार। ठीक है ठीक है। दूरबीन वाला है। अच्छा चप्पड़ी दूसरी डली है? हाँ वो दूसरी डाल दी थी प्लास्टिक की, तो भी प्लास्टिक है। अच्छा बाकी मामा अपने गांव में कितने लाइसेंस मिले हैं अभी? नए लाइसेंस आया कोई अपने गांव में? लाइसेंस मिला नहीं, एक मिल गया। कितने बिगे का मिला है वो? मतलब दस आरी का है। दस आरी मतलब आधा बिगा? अच्छा दस आरी को आधा बिगा बोलते हैं, बीस आरी का पूरा बिगा। चौबीस आरी को बिगो है, मतलब आता है बिगा कम है और ठीक है। ठीक है ये वो मतलब दस आरी है। ठीक है ठीक है। चौबीस आरी को बिगो है, चौबीस आरी का बिगा। ठीक है ठीक है। फिर लाइसेंस का मामा ये पहले फार्म भरना पड़ता है ऐसे ही मिल जाता है? ऐसे मिल जाए, बोलना पड़ता है वहाँ कहीं कोने पर, जैसे कि वहाँ से नाम आएगा वो तो। अच्छा निकल के आएगा? हाँ, तो वहाँ से निकल पहला मतलब आप आए वाई तो कोई अपना नाम सब है वहाँ, जिसको देना है कम से कट तो कोई नहीं, अपने आप देती है गवर्नमेंट। यानी के जो मैंने मतलब साढ़े तीन किलो दी दू, दो सौ ग्राम गटी काटी दी दू, तो वो अबे आई ने चालीस मिला ही ना आई ने माती, फिर मतलब नाम आवे आप पेपर में नाम दे दे न्यू दे दे। अच्छा तो अपन जान पड़े भी तुम्हारा इतना दस हारी का निकले ही जगह तुम लगा सकते हो यहाँ आ जाओ। फिर लाइसेंस लाइसेंस बना बना गवर्नमेंट बना के देती है जब भी बना के देती है? वो किसान के पास रहता है लाइसेंस का, वो गवर्नमेंट के पास कहीं नहीं, गवर्नमेंट के पास लाइसेंस है तुम्हारे पास रहता है उसे बना। अच्छा उनके अंडर में हो जाती है वो जमीन? ठीक है। फिर जो बाद में अफीम निकाल के गवर्नमेंट ले जाती है अपने को क्या बचता है? अपने कहीं वन से दाना नहीं वन से। अच्छा दाना खास खास बच जाती है फाकू मतलब डोडा यो
चोरी पड़ी गई अच्छा जे अपना है पूरी जानकारी दी सब कोई दिक्कत नहीं है अच्छा जो इन फाकू कहने मामा है फाकू बोलते हैं इसको हाँ फाकू बोला फाकू ठीक है ठीक है हाँ भाई जाना इसमें तो दाना लिखा जाए बाद में कहीं है हाँ ਜਿਕਣਾ ਆਪਣਾ ਮੰਨ ਲਓ ਵੀ ਆਪਾਂ ਲੱਕੜ ਲੁਕੜ ਦਾ ਬੂਰ ਜਾਂ ਬਰਾਦਾ ਆਪਾਂ ਫੱਕ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਇਹਦੀ ਫੱਕ ਸਮਝਦੇ ਅਸਲੀ ਜਿਹੜੀ ਮਾਲ ਤਾਂ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਰਹਿੰਦੇ ਜਿਹੜਾ ਹੁਣ ਭੰਨ ਭੁੰਨ ਕੇ ਖਾਂਦੇ ਆ ਇਹਨੂੰ ਹੈ ਕਿਆ ਚੀਜ਼ ਆ ਇਹ ਅਖਰੋਟ ਹੀ ਇੱਕ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਆਹੋ ਅਖਰੋਟ ਤਾਂ ਅਸਾਂ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਮੈਂ ਇਹ ਕਹਿੰਦੇ ਬੰਨੇ ਮਿਲਾ ਦਿੱਤੇ ਮੂੰਗਫਲੀ ਦੇ ਛਿਲਕੇ ਹਾਂ ਉਹ ਤਾਂ ਪੀਸਣ ਦੇ ਤਾਂ ਫਿਰ ਤਾਂ ਅਣਮੇ ਤੋਂ ਅੱਛਾ ਦੋ ਨੰਬਰ ਮੇ ਬੜਾ ਵਜਨ ਬੜਾਣੇ ਵਾਲੇ ਬੀਸਣੇ ਵਾਲੇ ਸੇ ਛਿਲਕੇ ਮਿਲਾ ਦਿੱਤੇ ਉਸਕੋ ਠੀਕ ਹੈ ਠੀਕ ਪੀਸਣ ਮਸ਼ੀਨ ਤੇ ਮਸ਼ੀਨ ਦੀ ਪੀਸਣ ਹੈ ਤਾਂ ਇਸਮੇ ਮੂੰਗਫਲੀ ਕਾ पोंतरा मतलब ब्रेक कर देते हैं वो आधा वो डाली ने पीछे दे दिया आपने जब बेईमानी बेईमानी करते हैं आपने थोड़ी जो माल में जज माल आप सरकार खरीद उसमें 2 ग्राम 300 ग्राम टाका चला वो इसके अंदर उड़ा देते हैं नशीली चीज जो दो नंबर बंद आपको क्या मालूम हां सही बात है सरकार ले जा पाकन देखो यो भी ठीक है आपको आवाना नहीं देना के जेड़ा कहंदे ने बहुत पैसा दे आपन पानी का कौड़ियां मुपड़ी ही पाने विच आओ जेड़े उठे क्या पता लगदा रे इन्ने जो क्या पता लगदा है हुन आदमी नु क्या पता लगना है एक तो मूंगफली को खोंतरा में मालूम नहीं पड़े एक कपास होए नहीं कपास उसके मतलब जो कपास निकल जाए बाद में कालू रे उणी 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 वो भी मिला बन में मणि की भी निकल अच्छा जेड़े वो अपने ए उदा बने में का पेड़ा है हां ठीक है ठीक है ओनु कहने भाई नारमे नु वो पीछे तक हम दो रात कदी मिला हो तो कहीं ना कहीं हां ए माल गले होया होया भाई ये तो कोई बीमारी लगाते हैं बीमारी नहीं है कीड़ा लगाते हैं का कलर होए नहीं नहीं बीमारी है ये बीमारी लग जाती है काले को यो बिना बीमारी उनके बीमारी आ जाती यो ऊपर वाला है ब्लैक हो जाए ये डोडे नु बीमारी पाई जाती है मामा आ जाती है वो छिलके जो ठंड में काला पड़ जाता है हां खराब हो जाता है फिर उसमें से निकलती नहीं भीम जलने के बाद में अभी तो आती है बहुत देखभाल का दाने नहीं आते थोड़ा बहुत देखभाल करनी पड़ती है इसकी ना पेड़े को कितना लग जाता है ये पीस एक पेड़े को एक लगता है कि कितना लग जाता है बेड़ी के लागा था एक नहीं नहीं चिया नहीं ये एक जो पौधा होए ना एक ही लगे एक ही लगे एक ही लग जाए कभी सीधो है तो चार भी आई था पांच भी लगे नहीं यू मतलब ऐसे हुए तो फिर ये क्या है नहीं तो दूर में अगर पौधे हुए तो चार पांच भी आ गए अच्छा अच्छा चल भे खा के खाना चलते हैं फिर चलते हैं फिर खाना खा ले भाई ना तेरी चोरी पड़ेगी तू जेब च कि ले आया भी ये ओ भाई जेब च पता नहीं मैं तो आप सुता पे उठाया था भी कितने दे आके जेब च मामा तेरे डाले जेब में मेरी है हां मामे ने डाले है देखो ये हां पता पता नहीं लगे क्या चीज है मतलब हाथ मारे थे देखा खड़क गया मालूम ही नहीं है मामा तेरे को भी नहीं मालूम है ना भी क्या चीज है मालूम नहीं ये न्याणा ने लगे कोनी के हां तुम्हारे इधर नहीं इतनी गौर इसके हमारे पंजाब में तो जैसे तेरे बड़े कब से उठा के ले जाता कोई है तेरे हमारे पंजाब में ऐसे पड़े रहेंगे तेरा जग्गा था ना वो अपने पिछली वीडियो में दिखाया था कुर्ता दिखाया था पता मेरे को क्या बोल रहे थे पता क्या बोल रहे थे मेरे को पंजाब जाने से आदमी बोले मामा का जग्गा ही लिया देता कुर्ता ही लिया देता हम धोके पी लेते क्लास पूरी सेवा करता है नहीं कि रिश्तेदारों को सेवा करता है पूरी यस लोग बोलते हैं कि यार पंजाब में खाना अच्छा मिलता है फिर लेट हो जाएंगे तो फिर क्या एमपी में बोलने लग पे फिर पंजाब में जाके बोलेंगे भी क्लास ने खाना निकला अच्छे से ये राजस्थानी बना दिया हमारा बंदा तो हमने बहुत अच्छा बनाया भाई खाना बहुत बढ़िया बनाया खाना सुबह वो बनाया ना नाश्ता क्या बोलते हैं पोया पोया बहुत बढ़िया भाई दुकान से बहुत अच्छा था दुकान में क्या होता है चोरी पकड़ी गई इसकी चोरी